तो कई लोगों को कुत्ता खांसी होती है, उसको कुक्कर खांसी भी बोलते हैं, या सूखी खांसी। आदमी जब कुक्कर खांसी होती है ना, तो सूखी खांसी में आदमी के आंसू आ जाते हैं, और इतनी खांसी होती है कि कभी कभी आदमी का रक्त आता है, फेफड़े फट जाते हैं और उसकी आंखें सूज जाती हैं और वो मरने को कहता, आत्महत्या करने को कहता है। ऐसी खांसी है। इसका बहुत बढ़िया इलाज भगवान ने दिया है। अश्वगंधा की जड़, अश्वगंध की जड़ 10 ग्राम लेकर उसे कूट लें और उसकी बराबर मात्रा में उसमें मिश्री मिला लें, और ये मिलाने के बाद उसको लगभग 100 ग्राम पानी में डाल दें। 100 ग्राम पानी में डालकर उसको इतना उबालें कि वो पानी जो है आधा कप से कम रह जाए, यानी कि वो 25 से 30 ग्राम रह जाए। उसके बाद उसमें 2 से 4 बूंद गाय का घी डालें और उसका गरम गरम सेवन करें। 3 दिन में कुक्कर खांसी, कुत्ता खांसी में आराम मिल जाता है। अगले 15 दिन तक उसका सेवन करो, जड़ से ये खांसी चली जाती है। सूखी खांसी हो चाहे कुत्ता खांसी हो, ये चली जाती है। और ये बहुत ही सरल उपाय है। और इसके साथ साथ आपका फेफड़ा, आपका साथ में आपका खून, आपकी बॉडी, यह भी उससे तंदुरुस्त और मजबूत होते हैं।